हेलो गाइस, इस मोना। मीशो से मैंने कुछ मंगवाया था प्रोडक्ट्स, तो चलिए इसको फटाफट अनबॉक्सिंग करते हैं। फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसमें क्या मंगवाया था और इसकी क्वालिटी क्या है। तो चलिए पहले फटाफट इसको ओपन कर लेती हूँ। मैं हमेशा मंगवाती हूँ। अगर इसी तरीके से अगर आपको वीडियो पसंद है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मैं आपको दिखा दे रही हूँ और आप देख सकते हो ये 3 पैकेट मुझे मिल गया था बहुत ही रिजनेबल प्राइस में, और इसकी क्वालिटी काफ़ी सॉफ्ट थी, बहुत ही डिफरेंट शेप में मिल गया था और बहुत मुझे पसंद आया था। और आप देख सकते हो वाइट वाला काफ़ी खूबसूरत था और बहुत ही अच्छा था। ये ब्लेंड करने में काफ़ी आपको हेल्प करेगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट